Now next examples and combinations of fflush and getcare functions. Here we are using fflush. Almost sare ke sare things kaise hain same as previous program example 1, but here we are using extra function called as fflush. Before solving this problem, we are having knowledge about fflush function, therefore we are writing working of fflush function. Before that, read this concept or points. First one, what is the working of fflush function? It is simply used to flush the contents of buffer. Suppose that if buffer ke andar koi bhi unread information found ho raha hai, koi bhi information found ho raha hai, by default jab koi bhi input function call hota hai, then read kya karta hai? Existing contents from a buffer. But suppose that we are not interested reading existing contents, we are interested only for reading new data every time. Every time we want to entering data from a keyboard and reading it. Means fflush function ke case mein kya rehta hai generally? Agar buffer ke andar before fflush function, in case of getcare function generally kya karta hai? Every time std in buffer se single character read karega. Agar buffer empty hai then wait karta, otherwise existing content read ho jayega. In kisi particular case mein agar main kehna chahta hu, पर मुझे एवरी टाइम न्यू फ्रेश डेटा रीड करना, नॉट अ एग्जिस्टिंग डेटा. फ्रेम मीन्स अगर बफर के अंदर एग्जिस्टिंग कंटेंट्स है, देन गेट केयर फंक्शन डायरेक्टली एग्जिस्टिंग डेटा रीड करा. देन पहले आप एग्जिस्टिंग डेटा को रिमूव करोगे या फ्लश करोगे बाय यूजिंग एफ फ्लश फंक्शंस. देन आफ्टर कॉलिंग एफ फ्लश फंक्शन बफर विल बिकम्स एम्प्टी. जैसे ही किसी पर्टिकुलर बफर के लिए एफ फ्लश फंक्शन कॉल हुआ, इसका जनरली वर्किंग क्या है? रिमूविंग कंटेंट्स फ्रॉम अ बफर और फ्लशिंग द कंटेंट्स ऑफ द बफर, एनी बफर. इसलिए इसके अंदर हमेशा आर्गुमेंट में क्या पास करेंगे? नेम ऑफ द फ्लशिंग बफर. जिस बफर के कंटेंट्स और डेटा आपको रिमूव करना है, बफर को एज अ आर्गुमेंट सप्लाई करोगे. फर्स्ट स्टेप क्या है? इट विल फ्लश द कंटेंट्स ऑफ एनी टाइप्स ऑफ इनपुट बफर. After calling fflush function, buffer will becomes empty. अगर buffer के अंदर already existing data found हो रहा है, नहीं data remove हो जाए, then again buffer कैसा हुआ? Empty buffer. Empty buffer है तो फिर से अगर fflush के call करने के बाद अगर कोई भी input function call होता है, any input function means fflush के through already buffer empty हो चुका, तो then next time every time new data read होगा. This is the property or applications of fflush function. अब Now we are solving this application. Read this example. Initially, जब एक program execute होता है, during execution program सबसे पहले load कहाँ हो रहा है? Inside RAM memory. Then, जैसे इस program का execution start हुआ, already we are discussing. By default इस program के लिए 3 logical connections automatically create हो जाएंगे. At least कितने connections create होते हैं? For every C program there are 3 logical connections. Std in, std err, std out. This one is monitor device using some connections std in and std out, like that. Then initially monitor ke case mein koi bhi data found ho raha hai kya? Nahi. Console device kaisa hai? Empty. Then is case mein currently hum jitne bhi functions use kar rahe hain, sare ke sare function test kar rahe hain by using कीबोर्ड और इनपुट फंक्शंस. इनपुट फंक्शंस के केस में डेटा किस प्लेस रीड हुआ? फ्रॉम कीबोर्ड. सिमिलरली कीबोर्ड के रिस्पेक्ट में क्रिएट क्या हुआ? वन लॉजिकल कनेक्शन. ठीक है, लॉजिकल कनेक्शन इनिशियली कनेक्टेड किससे है? कीबोर्ड. व्हाट इज द नेम ऑफ दिस लॉजिकल कनेक्शन? नेम इज एसटीडी इन. What is the name of this connection? Std in. Connection is nothing but it is temporary buffer inside RAM memory. Inside RAM memory and so on. Initially buffer pointer first byte ko point karega. Buffer kaisa hai? Empty or non-empty? Buffer is empty. What is the name of this buffer? Name of this buffer is Std in. After that means initially जब program का execution start होगा, during execution और before execution by default 3 connections create होंगे, std err, std out और std in. Next one, first of all
वी आर एग्जीक्यूटिंग दिस प्रोग्राम लाइन बाई लाइन. जैसे फर्स्ट स्टेटमेंट एग्जीक्यूट इसके रिस्पेक्ट में थ्री कनेक्शन ऑलरेडी बिल्डअप हो जाएंगे, देन सेकेंड स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग फाइव वेरिएबल्स क्रिएट किए हैं, पी क्यू आर एस टी. हियर जस्ट वी आर यूजिंग ओनली थ्री वेरिएबल्स पी क्यू आर, देयरफॉर देयर इज नो नीड ऑफ डिक्लेयरिंग एस टी. ओनली थ्री वेरिएबल्स पी क्यू आर, जस्ट लाइक दैट. एलोकेशन फॉर पी, एलोकेशन फॉर क्यू, एलोकेशन फॉर आर. व्हाट इज द इनिशियल वैल्यू ऑफ पी क्यू आर? डिफॉल्ट वैल्यू इज गार्बेज. नेक्स्ट वन, फर्स्ट वन, जैसे इस प्रिंट ऐप को चांस मिलेगा, प्रिंट ऐप के अकॉर्डिंग इसका वर्किंग क्या है? प्रिंट ऐप बाय डिफॉल्ट एस टी डी आउट से कनेक्ट होता है. इसका बाय डिफॉल्ट कनेक्शन किससे है? एस टी डी आउट से. जैसे डेटा प्रिंट होगा, सबसे पहले डेटा किस में राइट होगा? एस टी डी आउट में. प्रिंट ऐप को डिटेल में बाद में डिस्क्राइब करेंगे, फिलहाल मीन्स बेसिक मीनिंग यूज करना. इसका वर्किंग क्या है? डिस्प्लेइंग गिवन मैसेज ऑन द मॉनिटर विद द हेल्प ऑफ एस टी डी आउट. मॉनिटर विंडो पर करेंटली क्या प्रिंट होगा? एंटर फर्स्ट कैरेक्टर प्लस इस केस में स्लैश एन यूज किया, स्लैश एन के अकॉर्डिंग कर्सर कहाँ जाएगा? ऑन द नेक्स्ट लाइन. नाउ पॉइंटर विल पॉइंट्स ऑन द नेक्स्ट लाइन, ब्लिंक्स ऑन द नेक्स्ट लाइन. नेक्स्ट वन अगेन फोर्थ स्टेटमेंट. फोर्थ स्टेटमेंट के अकॉर्डिंग अगेन कॉल क्या हो रहा है? गेट केयर. गेट केयर का वर्किंग क्या है? इट विल रीड अ सिंगल कैरेक्टर फ्रॉम स्टैंडर्ड इनपुट बफर कॉल्ड एज एस टी डी इन. मीन्स इमीडिएटली ये गेट केयर फंक्शन कॉन्टैक्ट किसको करेगा? एस टी डी इन को. इनिशियली एस टी डी इन बफर कैसा है? एम्प्टी बफर. देयर इज नो डेटा, नो बाइट्स आर अवेलेबल इन साइड दैट बफर. अगर बफर एम्प्टी देने तब तक वेट करेगा जब तक आप कीबोर्ड से कोई डेटा प्रेस नहीं कर दो. सर वी आर एंटरिंग जस्ट फोर कैरेक्टर्स ए बी सी एंड एंटर की. मीन्स बफर से डेटा कब तक रीड हुआ कीबोर्ड से? जब तक एंटर की प्रेस नहीं होता. नहीं इसलिए फोर कैरेक्टर प्रेस किए, सारे सारे कैरेक्टर्स एंटर का हो जाए इन साइड दैट बफर. मीन्स ASCII बाइनरी नंबर ऑफ 65, बाइनरी नंबर ऑफ 66, बिकॉज ASCII वैल्यू ऑफ ए इज 65, बी इज 66, सी इज 67, स्लैश एन न्यू लाइन कैरेक्टर इज 10. मीन्स मैं मॉनिटर के थ्रू या कीबोर्ड्स की हेल्प से एंटर क्या किया करेंटली मैंने? A, B, C. After that, enter key. Cursor again कहाँ चुका on the third line. Like that. Next one, 67 and 10. Initially, cursor अभी भी किसको point करा? On the first byte. Next one, जैसे ही buffer के अंदर data found हुआ, immediately getcar function will read single bytes. Single byte क्या found हो रहा है? मीन्स सिंगल बाइट भी रीड किस प्लेस होगा? फ्रॉम अ करेंट पोजिशन ऑफ द बफर पॉइंटर. बफर पॉइंटर फर्स्ट बाइट 65 को पॉइंट करा, इसलिए इससे रीड क्या हुआ? 65. आफ्टर रीडिंग फर्स्ट बाइट इट विल मूव कर्सर ऑन द नेक्स्ट बाइट. नाउ 65 असाइन टू द वेरिएबल पी. पी के केस में क्या असाइन हो जाएगा? 65. इट इज इक्वेलेंट टू ASCII वैल्यू ऑफ ए. नेक्स्ट वन अगेन फिफ्थ केस. जब फिफ्थ स्टेटमेंट एग्जीक्यूट हुआ था, फिफ्थ स्टेटमेंट अगेन क्या फाउंड हो रहा है? एंटर प्रिंट ऐप फंक्शन है. प्रिंट ऐप के अकॉर्डिंग आउटपुट कहाँ डिस्प्ले हुआ? ऑन द मॉनिटर. एंटर सेकेंड कैरेक्टर. एंटर सेकेंड कैरेक्टर. नेक्स्ट मैसेज प्रिंट हुआ, अगेन स्लैश एन फाउंड हो रहा है. स्लैश एन के अकॉर्डिंग कर्सर कहाँ जाएगा? ऑन द नेक्स्ट लाइन. नेक्स्ट वन स्टेटमेंट सिक्स. सिक्स्थ के केस में फिर से कॉल किया गेट केयर फंक्शन. गेट केयर फंक्शन का वर्किंग क्या है? अगेन रीडिंग सिंगल बाइट फ्रॉम स्टैंडर्ड इनपुट बफर एस टी डी. मीन्स ये भी किससे इंटरेक्ट होगा? सेम बफर से. प्रीवियस केस में कोई डेटा फाउंड नहीं हो रहा था, इसलिए इसने वेट किया कि नेक्स्ट टाइम वेट होने का कोई चांस है क्या इस केस में? नहीं, बिकॉज बफर के अंदर ऑलरेडी एग्जिस्टिंग कैरेक्टर्स फाउंड हो. देन इसके थ्रू डायरेक्टली रीड क्या हो जाएगा? सिंगल कैरेक्टर फ्रॉम करेंट पोजिशन. करेंट पोजिशन मीन्स बफर पॉइंटर सेकेंड बाइट को पॉइंट करा, इसलिए इससे रीड क्या हुआ? 66. और वी कैन से ASCII वैल्यू ऑफ बी विच इज 66. नाउ दिस ASCII वैल्यू इज असाइन टू द कैरेक्टर वेरिएबल क्यू 66. देन 66 रीड होने के जस्ट बाद अगेन पॉइंटर का मूव ऑन द नेक्स्ट बाइट. नाउ बफर पॉइंटर विल पॉइंट्स थर्ड बाइट ऑफ द बफर. अभी भी बफर कैसा है? एम्प्टी और नॉन एम्प्टी. करेंटली बफर इज ऑल्सो नॉन एम्प्टी.
क्योंकि अभी भी इसके अंदर ऑनली टू कैरेक्टर्स फाउंड हो रहे हैं, 67 10 10। नेक्स्ट टाइम सेवन केस में जस्ट एग्जीक्यूशन किसका हो रहा है, एफ फ्लश का, और एफ फ्लश के अंदर पास क्या हो रहा है, बफर नेम एस टी डी इन। तो इंटरनली एफ फ्लश फंक्शन का वर्किंग क्या है, ए बी किससे इंटरेक्ट हो रहा है, बफर एस टी डी इन। व्हाट इज द वर्किंग ऑफ एफ फ्लश, इट विल रिमूव ऑल कैरेक्टर्स अवेलेबल इन साइड बफर। मीन्स एफ प्लस का वर्किंग क्या, सिंपली बफर को एम्प्टी करना। मीन्स बफर के अंदर जितने भी एग्जिस्टिंग सिंबल्स फाउंड हो रहे हैं सारे के सारे रीडेड और अनरीडेड कैरेक्टर रिमूव हो जाएंगे। देन अगेन बफर किस स्टेट में जाएगा, इनिशियल स्टेट मीन्स एम्प्टी। प्लस कर्सर का, कर्सर या पॉइंटर फिर से रीसेट हो जाएगा। अगेन पॉइंटर विल पॉइंट्स फर्स्ट वर्ड। मीन्स बफर के अंदर अभी भी अनरीड कैरेक्टर्स क्या फाउंड हो रहे थे, सी एंड स्लैश एन। फिर भी इस केस में मीन्स बफर एफ प्लस के अकॉर्डिंग बफर एम्प्टी हो चुका है। एम्प्टी होने के जस्ट बाद अगेन एट्थ केस, मीन्स लॉजिकली बफर कैसा है, एम्प्टी और नॉन एम्प्टी, एम्प्टी। एट्थ केस के केस में फिर से क्या प्रिंट हुआ, एंटर थर्ड कैरेक्टर। अगेन इमीडिएटली प्रिंट एप के थ्रू फिर से डिस्प्ले क्या हो जाएगा, एंटर थर्ड कैरेक्टर देन स्लैश एन। अगेन क्या फाउंड हो रहा है इसके अंदर, स्लैश एन। नेक्स्ट टाइम फिर से गेट केयर फंक्शन कॉल होगा, गेट केयर अगेन इंटरेक्ट किससे हो रहा है, सेम बफर एस टी डी इन। चेक करो एस टी डी इन कैसा फाउंड हो रहा है, एम्प्टी और नॉन एम्प्टी। नाउ एस टी डी इन बिकम्स एम्प्टी बिकॉज ऑफ जस्ट कॉलिंग एफ फ्लश फंक्शन। नेक्स्ट टाइम मैंने अगेन प्रेस किया कीबोर्ड से समथिंग कैरेक्टर एक्स वाई जेड और सिंपली एक्स वाई एंटर की, मीन्स लाइक दैट। मॉनिटर की इसमें विजुअली क्या हुआ, एंटर्ड कैरेक्टर एक्स वाई एंड एंटर की प्रेस हो चुका, इसलिए कर्सर कहाँ जाएगा, ऑन द नेक्स्ट लाइन। जैसे इस केस में एक्स वाई और एंटर की प्रेस होंगे, अगेन इनके आस की वैल्यू कहाँ से आने जाए, इन साइड बफर। व्हाट इज द आस की वैल्यू ऑफ एक्स, 88। आस की वैल्यू ऑफ वाई, 89। आस की वैल्यू ऑफ न्यू लाइन कैरेक्टर और एंटर की, 10। लाइक दैट। अगेन बफर के अंदर टोटल थ्री कैरेक्टर्स फाउंड हो रहा है। नेक्स्ट टाइम गेट केयर फंक्शन का वर्किंग क्या, रीडिंग सिंगल बाइट फ्रॉम करेंट पोजिशन ऑफ द बफर पॉइंटर। बफर पॉइंटर करेंटली 88 को पॉइंट कर रहा है, देन 88 रीड होने के बाद अब कर्सर कम हो जाएगा, ऑन द नेक्स्ट बाइट। नाउ पॉइंटर पॉइंटिंग सेकेंड बाइट। नेक्स्ट वन, दिस 88 इज असाइन टू द वेरिएबल आर। मीन्स पी में क्या होल्ड है, ए। क्यू के केस में बी, आर के केस में एक्स। आफ्टर दैट फाइनली फिर से एग्जीक्यूशन किसका हुआ, टेंथ केस में प्रिंट एप। प्रिंट एप के थ्रू डिस्प्ले कराया वैल्यू ऑफ पी क्यू आर यूजिंग परसेंट सी। परसेंट सी के केस में डिस्प्ले क्या हुआ, आस्की वैल्यू और कैरेक्टर वैल्यू। इट विल प्रिंट ओनली कैरेक्टर वैल्यू ऑफ पी क्यू आर। पी में क्या स्टोर है, कैरेक्टर वैल्यू ए। देयरफॉर प्रिंट क्या हुआ, ए। क्यू के केस में स्टोर क्या है, बी। एंड आर के केस में एक्स। दिस इज द फाइनल रिजल्ट ऑफ दिस प्रोग्राम।